दोस्तों आज की वीडियो हम बात करें विक्स एक्शन 500 एडवांस टैबलेट के बारे में, जो कि सर्दी जुकाम की समस्या, खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है और इसका जो है बहुत अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिलता है। अगर दोस्तों आपको सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है, फिर कॉमन कोल्ड की समस्या हो जाती है, बदलते मौसम के कारण आपको खांसी आ रही है, सिर में दर्द हो रहा है, नाक बंद हो गया, नाक जाम हो गया है, सीने में जकड़न हो जाती है, तो इन सब सारी समस्या को ठीक करने के लिए आप इस विक्स एक्शन 500 टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो बहुत अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिलता है इन सब समस्या को ठीक करने के लिए। लेकिन दोस्तों इसे यूज करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि डॉक्टर जो आपके एज वेट हेल्थ कंडीशन के अकॉर्डिंग दवा की डोज को अलग अलग डिसाइड करते हैं। और अब आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही दवा नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।